जैसे राजस्थान की लोक कलाएं, संगीत और परंपराओं का महत्व है, वैसे ही यहाँ के पारंपरिक भोजन का एक विशेष ही महत्व है। यहाँ जहाँ एक ओर राजाओं द्वारा शिकार किए हुए पशु के मांस से जंगली मांस की रेसिपी का लुत्फ उठाया जाता, वहीं दूसरी ओर अत्यधिक मसालों और मथनिया मिर्ची के साथ लाल मांस की रेसिपी का नोश फरमाया जाता। पर आज की रेसिपी सफेद मांस है, जिसकी शुरुआत राजस्थानी राजघरानों की रसोई में हुई। ये व्यंजन उन लोगों का पसंदीदा व्यंजन बन गया जो कि ज्यादा मिर्च और मसालों से परहेज करते थे। शरद पूर्णिमा के दिन जब भोज में सिर्फ ऐसे व्यंजन शामिल किए जाते जिनका रंग श्वेत था, ये व्यंजन अपना अलग स्थान बनाने में सफल हुआ, क्योंकि श्वेत रंग के साथ साथ ये मांस का ऐसा व्यंजन था जिसमें भरपूर मात्रा में मेवों का प्रयोग होता था। मेवों की मात्रा या चुनाव पूर्णतः राजघरानों की प्रतिष्ठा और स्वाद पर निर्भर करता था। तो चलिए जानते हैं राजस्थान के इतिहास की माला के एक और अनमोल मोती की दास्तान। शुरू करते हैं सफेद मांस की रेसिपी। इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नए अपलोड के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन टच करें। आधा किलो मटन में थोड़ा नमक डालते हैं, आधा टीस्पून सफेद मिर्च ऐड करते हैं, ना हो तो काली मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करते हैं। 100 ग्राम दही ऐड करते हैं। सबको अच्छे से मिलाते हैं। इस मटन को 2 घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर मैरिनेट होने देते हैं। यहाँ पर हम कुछ मेवे ले रहे हैं, जिसमें बादाम को हमने भिगोकर छील लिया है। ये खसखस है जिसे हमने रात भर पानी में भिगो कर रखा था। तो मात्रा के हिसाब से मैं यहाँ 1 टेबलस्पून पिस्ता, 1 टेबलस्पून अखरोट, 1 टेबलस्पून मगज, 1.5 टेबलस्पून भीगी हुई खसखस, 10 से 12 भिगोकर छीले हुए बादाम, 7 से 8 काजू और 1 टेबलस्पून नारियल का बूरा ले रहा हूँ। इन मेवों का हमें थोड़ा पानी मिलाकर बारीक पेस्ट बनाना है। इसके लिए मैं सिलबट्टे का प्रयोग कर रहा हूँ, पर आप सुविधानुसार ब्लेंडर प्रयोग कर सकते हैं। गलती से मैंने मेवों की मात्रा 1 किलोग्राम मटन के हिसाब से ले ली है। कृपया आप 500 ग्राम मटन के हिसाब से इनकी मात्रा को आधा कर लें। मेवों का सफेद पेस्ट अब तैयार है। इसे किसी बर्तन में निकाल लेते हैं। एक चिमनी स्टार्टर को कोयले से भर लेते हैं। एक अखबार को जला देते हैं। इसके ऊपर कोयले से भरी चिमनी रख देते हैं। इसे आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं ताकि कोयला अच्छे से आग पकड़ ले। मैं सफेद मांस पकाने के लिए सिगड़ी अथवा अंगीठी का प्रयोग कर रहा हूं, पर आप अपनी सुविधानुसार गैस स्टोव का प्रयोग कर सकते हैं। सुलगते हुए कोयले को सिगड़ी में पलट देते हैं। कोयले को समानांतर फैला देते हैं ताकि बर्तन को इसके ऊपर रखा जा सके। अंगीठी के ऊपर मिट्टी की हांडी रखते हैं। हांडी गर्म होने पर 3 टेबलस्पून देसी घी इसमें डालकर गर्म करते हैं। इसमें 1 दालचीनी का टुकड़ा ऐड करते हैं। 2 से 3 हरी इलायची ऐड करते हैं। 2 बड़ी इलायची डालते हैं। इन्हें 1 मिनट के लिए फ्राई करते हैं। दो मीडियम साइज की प्याज जिनको हमने स्लाइस में काटा है ऐड करते हैं। इन्हें हल्के गोल्डन कलर होने तक फ्राई करते हैं। इसमें 2 से 3 साबुत लाल मिर्च डालते हैं। प्याज पक चुकी है। चलिए मैरिनेटेड मटन ऐड करते हैं।
5 से 7 मिनट तक पकाते हैं और चम्मच चलाते रहते हैं। अब ढककर 10 मिनट तक पकाते हैं, पर रह रहकर चम्मच चलाते रहते हैं। दो टेबल स्पून मेवों का पेस्ट ऐड करते हैं। सबको अच्छे से मिला देते हैं। इसे 5 से 6 मिनट तक पकाते हैं। इसमें 3 कप पानी ऐड करते हैं। आप पानी ज्यादा या कम अपनी पसंदीदा ग्रेवी के गाढ़ेपन के हिसाब से डालें। सबको मिलाते हैं। इसे उबाल आने तक पकने देते हैं। स्वाद चखकर नमक डालकर स्वाद को संतुलित करते हैं। अब इसे ढककर 30 से 40 मिनट तक पकाते हैं, जब तक कि मटन पककर नरम नहीं हो जाता। मैं यहाँ पर कहना चाहूंगा कि मटन का पकना ना पकना बकरे के साइज पर निर्भर करता है। बड़े साइज के बकरे का मांस देर से और छोटे का मांस जल्दी पक जाता है। सफेद मांस अब पककर तैयार है। इसे गर्मा गर्म परोसते हैं। इसका लुत्फ आप अपनी पसंदीदा रोटी से उठाएं।